तो क्रो आज सुबह सुबह मेरे साथ बैठा है। उसके बाद क्रो मेरे साथ हाइड एंड सीक खेलने लगा। देखो हमारा क्रो कहाँ पर छुप कर बैठा है, वो यहाँ पर कुर्सी के पीछे छुपा हुआ है। इसे ये वाली गेम खेलना काफी पसंद है। उसके बाद मैं चला गया अपनी बर्ड्स को ग्रीन फूड देने। हमारे सभी कॉकटेल्स को ग्रीन फूड काफी पसंद है। और फिर मैंने देखा कि कीवी और कैवी दोनों बाहर है, इसलिए मैं फटाफट से इनकी नेस्ट की तरफ गया और इनके अंडे चेक करने लगा। कैंडलिंग भी इनकी मैंने कर ली है और इनके 2 अंडे खराब है। हमारे स्नो और रियो को बर्तन नीचे गिरने में काफी मजा आता है। हमारी स्नो रोज ही बर्तन को चोंच से पकड़ के नीचे गिरा देती है। और देखो ये है हमारी स्पाइस फिंच, जो कि अब बिल्कुल ठीक हो चुकी है। अब रात हो चुकी है और क्रो मुझे पिंजरे के अंदर से आवाजें मार रहा है।